हेलो गाइस। तो आपने पिछले व्लॉग में देखा होगा हम पहुंच गए थे नानी के घर पे और आपको आप नानी का घर दिखाते हैं। चलो, यहाँ पे बिल्ली के बच्चे भी है, ये देखो। देखो बिल्ली की माँ, और ये कहाँ पे भाग रही है? ये भाग रही है। और देखो वो भाग गई मेरे से डर के। देखो विशाखा भी आ चुकी है। और वहाँ पे देखो आप गाय जब हम जा रहे हैं जोधे पे गाय को नुहाने, तो चलो चलते हैं। देखो वो रही भैंस है, वो तो ये आ गई विशाखा। और ये देखो कैमल और ये देखो और कैमल। मेरा कैमल, ये है पीपल का पेड़ और यहाँ पे है नदी। वो गई गाय। ये ठंडे पानी से नहाना चाहिए हो, ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए। तेरी भैंस इतने गंदे पानी में नहाती लोग। पानी। पानी क्यों पिए? देखो गाइस बत्तख। एक और वहाँ पे बैठी है। बैठने वाले हम हेलो भैंस तो होगी। गाइज आज का भी व्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।